अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं सब। ये देखें जी, पाकिस्तान में पहली होंडा CG125 गोल्ड में तैयार की गई है। और ये इसका एग्जॉस्ट चेक करें, डुअल एग्जॉस्ट जो कि कस्टमाइज तैयार करके लगाया गया है। और ये इसका फैट टायर हार्ले वाला लुक दे रहा है। बहुत ही हाई क्लास का पेंट किया गया है इसको आप कैफे रेसर भी कह सकते हैं। और ये देखें, इसका इंजन ब्लैक और टापे गोल्ड क्रोम में किए गए हैं। पाकिस्तान में ये पहली बाइक है जो टोटल गोल्ड में तैयार की गई है और ये सियालकोट सिटी में मौजूद है। बहुत ही डिफरेंट और नाइस लुक दे रही है बाइक। जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दीजिए। बहुत ही शाइनी और इसकी सीट कंफर्टेबल सीट लगाई गई है। ऐसी बाइक आपने पहले कहीं नहीं देखी होगी। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये बाइक आपको कैसी लगी। गाइस, कैसा लगा साउंड इसका, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।